ये है हमारी फाइनल माइक्रोवेव जनरेटर मशीन जो कि बहुत ही पावरफुल माइक्रोवेव्स बनाती है। लेकिन क्या ये माइक्रोवेव्स लकड़ी, पेपर, प्लास्टिक और गिलास जैसी चीजों को पार करके भी इस बल्ब को जला सकती है? मुझे लगता है गिलास को पार करना माइक्रोवेव्स के लिए सबसे आसान होगा। यस, ये बहुत आसान था। इस बुक के अंदर लगभग कई हजारों पेज है। अब इन्हें पार करना होगा और देखते हैं। ओह, ये भी पार। ये 2 लकड़ी के डब्बे हैं। अब इन्हें पार करना मुझे चांस थोड़े कम लग रहे थे, लेकिन माइक्रोवेव तो इसमें से भी पार हुई और बल्ब जल गया। इस मजबूत चैम्बर के अंदर तो हमने वैक्यूम भी क्रिएट कर दिया था, लेकिन फिर भी इसमें सबसे तेज बल्ब जला। फाइनली एकदम असली सबसे टफ चीज है, लेकिन ये किसी को नहीं छोड़